पापा ने मेरी शादी तय कर दी है। बहुत रईस है वो लोग, धन दौलत, जमीन जायदाद सब कुछ है उन लोगों के पास। जानते हो, पापा ने पूरा राजकुमार ढूंढा है मेरे लिए। फिर इस भिखारी के साथ क्या कर रही हो तुम यहाँ? मैं अपना फैसला सुनाने आई थी। शायद ये हमारी आखिरी मुलाकात होगी।